अरे यार चिंकी बेटा, मुझे तुमसे कितनी बार कहना होगा कि ये सारी सब्जी खानी चाहिए। ये देखो पापा मेरी खाने की नई स्टाइल कैसी लगी। अरे यार चिंकी बेटा, ऐसे खाना नहीं खाते हैं, कितनी बार कहना पड़ेगा तुमको। फिर तो पापा आप अकेले खाना खाओ, मैं यहाँ से मम्मी के पास जा रही हूँ। अरे यार चिंकी बेटा, अपना मुंह तो साफ करो। लेकिन ये कैसा तरीका है, ब्रेड से मुंह कौन साफ करता है? क्या कहा आपने, मैंने कुछ सुना नहीं, मैं तो जा रही हूँ। अरे चिंकी, ये तुम्हारा बचा हुआ खाना कौन खाएगा? तुम्हारी माँ। ठीक है पापा, मैं खाना खा लेती हूँ, लेकिन इन दोस्तों को भी कह दो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे।